हाय मैम। हेलो। कहाँ पे पेन है? सर मुझे शोल्डर और बैक पेन है, ठीक है। राइट साइड में दोनों। एक बार खड़े होंगे, इस तरफ घूमें। शोल्डर में कहाँ पर पेन है? यहाँ पर है ओके। और बैक में लोअर बैक। ठीक है। और कुछ? नहीं नहीं। ठीक है, आइए आप इस तरफ सर करके सीधा लेटें। ओके सर। यहाँ पेन है? हाँ पेनफुल? यहाँ पर है। ये तो नॉर्मल है, जैसे हम प्रेस करते हैं तो होता है। नेक फ्लेक्सर्स जब काम नहीं करते तो ट्रेपीजियस को ज़्यादा काम करना पड़ता है। सो यू गॉट ट्रिगर पॉइंट्स है, सी। ओके तो मेरे को एक बार नेक फ्लेक्सर्स पे काम करने दीजिए। ओके। रिलैक्स, यू आर वेरी टेंस। रिलैक्स योर बॉडी। रिलैक्स रिलैक्स। ओके। सी, अभी जो पेन आ रहा था इजी हुआ? हाँ, लॉट ऑफ डिफरेंस। Now you have got trigger point here. ये Yes. It is painful but not as much as this side. relax. Fine. सीधा लेते हैं। रिलैक्स। नाउ चेक योर नेक। It's gone. गुड। एक बार उल्टा लेते हैं। ये माइक। डोंट वरी अबाउट इट। सर मैंने आपका मिस कर दिया। ये कह रहे हैं आप 1-2 दिन हैं यहाँ पे, तो मुझे मौका देना। रिलैक्स। फाइन। Yeah. On this side. Oh. आप ठीक हैं? ठीक है, आप मेरी तरफ आइए, इस तरफ टर्न हो जाइए। Okay. मेरे हाथ के पास आना। टर्न ऑन दिस साइड। Okay. टर्न ऑन दिस साइड। Okay. आगे शिफ्ट हो जाइए। आपका नीचे वाला पैर सीधा, इसको बेंड कर लीजिए। इसके ऊपर। फाइन। रिलैक्स, लूज योर बॉडी। इस तरह। इजी। फर्स्ट कम क्लोजर टू माई हैंड। और आगे थोड़ा सा, और थोड़ा सा। गुड। अब नीचे वाला पैर स्ट्रेट। रिलैक्स। पुट इट ऑन योर शोल्डर, अगेन ऑन शोल्डर। फाइन। डोंट वरी, डोंट वरी। रिलैक्स। आया? ठीक है, इस तरफ सर करके सीधा लेटें। इट्स इन द बिटवीन, बीच में जो
हाँ रिलैक्स, फाइन। एक बार उल्टा लेटें। आपके दोनों पैर ऊपर लाइए, पैर ऊपर लाइए, पूरे दोनों पैर ऊपर, ऐसे ऊपर लाइए, यहाँ से लाइए, मतलब नहीं समझी मैं। बिना घुटना मोड़े ऐसे ऊपर लाने हैं दोनों पैर। ओके लाइए ना, ताकत लगाइए मेरे हाथों के अगेंस्ट। ओके, नो प्रॉब्लम। अभी कैसा पेन रिलैक्स है? नहीं है अभी तो। है ना? यहाँ पे कहीं, नहीं कहीं यहाँ पे नो नहीं पेन? है, नो पेन। ठीक है, आपका ऐसे इस तरीके से हाथ रखिए, ऐसे, ठीक है। एल्बो से मुझे पुश करिए पीछे, फिक्स, पुश। पहले आराम से दोनों हाथ मेरे हाथ पे इंटरलॉक करिए, आपके दोनों हाथ पीछे आइए। आप एक बार झुक के चेक करें। नहीं ठीक है, अच्छा लग रहा है, बहुत रिलैक्स है। और भी कहीं हो तो देखें। नहीं